आज मेरे कुत्ते के साथ तुझे दौड़ लगानी है क्या? मुझे दौड़ लगानी है तुम्हारे कुत्ते के साथ? देखने में तो ये बच्चा मालूम हो रहा है, ये बच्चा मालूम होता है। चल अच्छा, मैं मानता हूँ तुम्हारे कुत्ते के साथ दौड़ लगानी ही पड़ेगी। ठीक है, 1 2 3 रेडी। ठीक है, आज इस कुत्ते को पिछाड़ के मानूंगा। ठीक है, अबे ये क्या हुआ? इस कुत्ते ने मुझे पिछाड़ दिया है। कितनी जोर भागो, इस कुत्ते को तो पिछाड़ के मानूंगा। चल अब रहने दे भागने को, जल्दी से आजा। ठीक है, पहले वीडियो को लाइक कर देना। अब तू जीत गया है, पहले बीवी को बता दे। क्या बताएगा? चल पहले पार्टी कर लेता हूँ, बाद में बता देना।